मेरे को एलर्जी खांसी थी और ब्लड प्रेशर भी बहुत ज़्यादा था। यहाँ पर मैं ऋषभ अत्रे सर के पास आई मैं, तो यहाँ पे मैंने बहुत कम दवाइयाँ दी उन्होंने, कुछ एलर्जी टेस्ट भी करवाए उन्होंने और उससे मेरे को बहुत आराम मिला। ब्लड प्रेशर की टेबलेट भी मेरी बंद हो गई है और खांसी से एकदम पूरी ठीक हो गई है। सर के पास मैं आती हूँ, कॉल करती हूँ, वो हमेशा जवाब देते हैं और यदि नहीं देख पाते तो कॉल बैक भी करते हैं। मेरे को इस सर से बहुत आराम मिला है, बहुत अच्छा लगा मेरे को सर से मिलके, बहुत अच्छा लगा।